अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन काम सर्दियों की आमद जहाँ पर कुछ लोगों को खुशी और राहत का सामान देती है कि वो लियाफ़ों में घुसकर बर्फ़बारी होती हुई देखेंगे, सर्दियों का मौसम एन्जॉय करेंगे, वहीं पे कुछ लोगों के लिए खौफ़ का बायस भी बनी होती है, क्योंकि वो पिछली सर्दियों में भी पूरी-पूरी रात खाँसते रहे हैं और उनकी सीने की जकड़न और एलर्जी उनको सोने नहीं देती थी। इन सर्दियों की आमद से पहले भी उनके दिलों में हौल उठ रहे हैं कि ये सर्दियाँ कैसे गुज़रेंगी और उनकी खाँसी का क्या बनेगा। नाज़रीन किराम, अगर आप भी उन्हीं लोगों में हैं कि जो सर्दियों की आमद से परेशान हो जाते हैं और अपनी खांसी को लेकर फ़िक्रमंद हैं, तरह तरह की दवाएं आप इस्तेमाल कर चुके हैं और आपको कोई अफाका नहीं हो रहा, या आपको वक्ती फ़र्क हो जाता है लेकिन इन द लॉन्ग रन आपकी खांसी जो है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में बताए गए तरीकों पर अमल दरामद कीजिए। आपकी खांसी का इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस दफ़ा खात्मा होकर रहेगा। ये सर्दियां आपके लिए इंशाअल्लाह राहत का सामान लेकर आएंगी और आपका खौफ जो है उसको यकसर ख़त्म करके दम लेंगे हम। इस वीडियो को पूरा देखिए और आगे बढ़ने से पहले आपसे वही पुरानी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, इसमें कुछ काम की चीज़ें आपको मिल रही हैं, तो ये वीडियो उन लोगों तक ज़रूर पहुंचाइए जिनको आप जानते हैं और वो भी खौफ का शिकार हैं कि सर्दियां आने वाली हैं। तो नाज़रीन काम, बिना कोई देरी किए बढ़ते हैं वीडियो की जानब। मेरा नाम सलीम है और हिकमत मेरा पेशा नहीं बल्कि शौक है। नाज़रीन काम, आज हम जिस रेमेडी के बारे में बात करेंगे वो रेमेडी बहुत आसान और आपके किचन में मौजूद है, और ऐसी चीज़ें आज हम आपके खांसी के शरबत में इस्तेमाल करेंगे या खांसी की दवा में जो है वो इस्तेमाल करेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे कि आपको ये चीज़ें पता थी पहले लेकिन आप इनको क्यों नहीं ले सके। नाज़रीन काम, आज हम बात करेंगे 5 इंग्रेडिएंट्स ही जो आपकी खांसी का मुदावा करेंगे, और ये पाँचों के पाँचों इंग्रेडिएंट्स आपके किचन के अंदर मौजूद हैं। और मज़े की बात यह है कि आप इनको रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, रोज़ाना ये आपके सामने पड़े रहते हैं और आपकी खांसी है कि रुकने का नाम नहीं ले रही। नाज़रीन काम, आज इनको हम एक ख़ास तरतीब से इस्तेमाल करेंगे। जो तरतीब मैं आपको बताने वाला हूँ उस तरतीब को आपने ठीक तरीके से समझना है, उस तरतीब को आपने सही तरीके से इस्तेमाल करना है ताकि आपकी ये जो खांसी है इस दफ़ा सर्दियाँ आपकी खुश खुरम गुजार सके। नाज़रीन काम, सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट हम इस खांसी के शरबत में इस्तेमाल करने वाले हैं वो है काली मिर्च। काली मिर्च का, जैसे कि आपको पता है, आपके किचन में मौजूद है, एक्सपेक्टोरेंट होती है। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब ये है कि आपका रेशा जो है वो बलगम को उखाड़ती है और गले की सोजिश को जो है वो कम करती है। दूसरे नंबर का जो इंग्रेडिएंट है नाज़रीन काम, वो है काला नमक। काला नमक हर घर में मौजूद होता है, हाजमे के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है और खांसी के लिए आज हम इसका इस्तेमाल आपको बता रहे हैं। गले की सोजिश को ये कम करेगा, आपकी जो जितनी ब्रोंकाइटिस की जितनी भी नालियां हैं उनको रिलैक्स करेगा, और इसके अलावा गले की खराश में ये एक आजमूदा नुस्खे के तौर पर ये काम करेगा। अजवाइन हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट है इस एक्सपेक्टोरेंट में जो हम तैयार करने जा रहे हैं, और अजवाइन का आपको पता है कि इसके अंदर थाइमोल और कार्बाक्रोल जैसे 2 करामद कंपाउंड होते हैं जो कि आपकी सांस की नालियों को रिलैक्स कर रहे होते हैं। सांस की नालियों में जमा बलगम जो है उसको दूर करने का बायस बनते हैं। एंटी बैक्टीरियल खुसूसियात होती है इनकी, और आपकी खांसी रोकने में ये अहम किरदार अदा करते हैं। चौथी चीज़ नाज़रीन काम, हरी इलायची है। आपके किचन में मौजूद है, अक्सर आपका सामना इससे होता है, खुशबू के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं इसे। आज हम इसको खांसी के लिए इस्तेमाल करेंगे। खांसी के लिए इसका किरदार वही है नाज़रीन काम कि गले की खुश्की कम करना, मुंह को खुशबूदार बनाना, मुंह के अंदर जितने भी बैक्टीरिया पल रहे हैं और जो सांस की नाली में जाकर आपकी खांसी का बायस बनते हैं उनको ख़त्म करना। और पांचवी चीज़ नाज़रीन काम, आप अक्सर उससे वाकिफ़ हैं, सर्दियों में ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, अदरक की ही दूसरी किस्म है और इसको सूंठ कहा जाता है। अदरक की ये खुश्क हालत होती है, ये भी आज हम खांसी के इस शरबत में, इस कावे में डालने वाले हैं। और आपको इसका पता है कि एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल खुसूसियात रखती है। आपकी गले की जो नाली में जो जरासीम बैठे हुए हैं, जो रेशे के अंदर पल रहे हैं, उन जरासीम का ये खात्मा करने वाली है। नाज़रीन काम, अब आते हैं तरीका इस्तेमाल की तरफ कि ये जितनी चीज़ें मैंने आपको गिनवाई हैं, इनकी जो खुसूसियात मैंने आपसे अर्ज़ की हैं, ये तरीका क्या होगा, इनको किस तरीके से हम इकट्ठा करेंगे और इनका असर जो है वो दुगना भी नहीं बल्कि 4 गुना करने की कोशिश करेंगे और आपकी खांसी को इंशाअल्लाह अज़ीज़ राहत में तब्दील कर देंगे। नाज़रीन काम, अब बढ़ते हैं तरकीब इस्तेमाल की तरफ कि ये जो सारी की सारी चीज़ें जो मैंने इंग्रेडिएंट्स आपके साथ शेयर किए हैं, इनको किस तरतीब से मिलाया जाए कि आपकी खांसी का कला कमा कर दिया जाए।
और ये सर्दियां आपके लिए एक खुशगवार हैरत का बायस बने और इन तमाम सर्दियों में आप एंजॉय करें कि आप सर्दियों का मौसम भी कोई मौसम होता है, इस मौसम को आप एंजॉय करने के लिए तैयार हो जाइए। तो बढ़ते हैं नाज़रीन काम तरकीब की जानब। सबसे पहले आपने ये करना है कि आपने काली मिर्च ले लेनी है, फिर उसके बाद आपने काला नमक लेना है और उसके बाद आपने अजवाइन ले लेनी है। अजवाइन के बाद हरी इलायची की बारी आएगी और हरी इलायची के बाद सौंठ की। ये तमाम की तमाम चीज़ें आप बाजार से ले आएंगे, अगर किचन में मौजूद नहीं है। इनको लाने के बाद तमाम की तमाम चीज़ों में से एक एक चम्मच आप ले लेंगे। काला नमक जो है वो आप हस्बे जायका डालेंगे। तमाम की तमाम चीज़ें जो है वो हावन दस्ते में डाल लें, ग्राइंडर में डाल लें, इनको बारीक पीस लें। इनको बारीक पीसने के बाद आपने इनको किसी एयर टाइट डिबिया में बंद कर देना है। अब उस एयर टाइट डिबिया में से आप हस्बे ज़रूरत इसको निकाल कर इस्तेमाल करते रहेंगे। कहवा आप बनाते हैं घर में, सब्ज़ चाय का कहवा आप बना रहे होते हैं, रात को बनता है, सर्दियों में ख़ास तौर पर ये कहवा जो है वो हम इस्तेमाल करते हैं। तो आप जब भी ये कहवा पिएं, या अगर फ़र्ज़ करें बना हुआ है तो ठीक है, नहीं तो आप बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। चीनी इसमें कम डालिए और रात को कहवा पीने से पहले आपने 1 चम्मच ये जो आप पाउडर आपने तैयार किया है, इस पाउडर को 1 चम्मच आप कहवे के अंदर डालकर घोल लें इस कहवे के अंदर और इसको गरम-गरम जो है वो सिप करके पी जाएँ। आपकी खांसी का नामो निशान अगर बाकी रह गया तो मुझे आप ज़रूर बताइएगा। मैं बिल्कुल अपना ये हिकमत का जो शौक़ है, इस शौक़ से मैं दस्तबरदार होने के लिए तैयार हो जाऊँगा, क्योंकि ये आज़मूदा नुस्खा है और ये नुस्खा आपसे आपकी खांसी का इंशाल्लाह खात्मा करके रहेगा। नाज़रीन काम वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो किसी और मौजू में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह आपका हामी और नासिर।